मौसम आ गया है। हालांकि सितंबर अक्टूबर से ही थोड़ा बहुत ठंड लगी जाती है तो उससे एलर्जी भी हो जाता है। अगर आप इस तरीके से अजवाइन की चाय बना कर लेते हो तो थोड़ा सा एलर्जी म्यूकस भी थोड़ा सा बॉडी से हट जाएगा एंड कोल्ड एंड कफ में भी आराम मिलता है। आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हो। कोशिश करो कि 2 साल के ऊपर के ही हो एंड एजिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितनी भी एज हो आप सभी ले सकते हो, लेकिन सनराइज़ के बाद एंड सनसेट से पहले इसे लीजिए। इट्स वेरी गुड, एक बहुत आराम मिलता है इसको लेने से। इसे डेली एक बार तो आप ले ही सकते हो। ज़रूर बताइएगा ये लेने के बाद आपको कैसा फील हुआ। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच।